आइए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं बाजरे की खिचड़ी जो इतनी टेस्टी और हेल्दी है। इसके बेनिफिट के बारे में मैं बताऊंगी, कौन कौन से इसके बेनिफिट हैं। तो मैं सच बताती हूँ कि बिल्कुल भूल जाएंगे चावल की खिचड़ी बनाना और जो है दलिया की खिचड़ी बनाना, बिल्कुल भूल जाएंगे। तो ये मैंने एक कटोरी ये ले लिए हैं बाजरा। बाजरे को ज्वार जो है, जिसको कहीं कहीं ज्वार बोलते हैं, इसको ओवरनाइट में मैंने भिगो दिया था। अगर आप ओवरनाइट में भिगोना भूल जाएं तो आप 3 से 4 घंटे गुनगुने पानी में भिगो दीजिए और फिर इसको अच्छे से मसल मसल करके कई एक पानी से धुल लीजिए। क्योंकि मैंने आपको मसल के इसलिए दिखाया कि इस तरह से मसल मसल के धुलेंगे। तो इसको धुल करके एक साइड से रखिए। अब इसमें कुकर में डालेंगे। कुकर में डालने से दाने ज़रूर छोटे छोटे हैं, लेकिन क्या है फ्रेंड्स कि इनमें थोड़ा देर से पकते हैं। तो ये देखिए, नीचे नीचे को मैंने इनको बिल्कुल छोड़ दिया, जो थोड़े टुकड़ों में है उनको छोड़ दिया। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी कितना डालेंगे, थोड़ी सी हींग को ऐड किया, थोड़ा सा स्वाद अनुसार हल्का सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है नमक, थोड़ा ही डालना है। अब इसमें मैं 1 लोटा पानी ले रही हूँ। 1 लोटा मत यानी कि 3 गिलास। 3 गिलास से मैंने थोड़ा कम ही पानी इसको बचा लिया, आधी गिलास पानी को मैंने बचा लिया। अब इसमें एक कटोरी में 3 गिलास पानी को ऐड किया। अब इसमें गैस पर रखते हैं, फिर 3 से 4 विसल आने तक इनको सीटी दें। 4 विसल जब तक नहीं आ जाए तब तक इसको मत करिए, बंद करिएगा, लो टू मीडियम ही रखिएगा। तो आप आराम आराम से सीटी आएगी तो बहुत अच्छे से पक जाएगी। अब इसमें फ्रेंड्स लेते हैं एक शिमला मिर्च। शिमला मिर्च मेरे पास थोड़ी ही रखी थी। जो सब्जियां हैं आप उतनी ज़्यादा ज़्यादा ले लें। एक टमाटर, एक इसमें हरा मिर्च और थोड़ा अदरक का टुकड़ा, 4 से 5 लहसुन की कलियां, 4 ये हरे मिर्च, कम या तीखा जैसा खाते हो आप उस हिसाब से लीजिएगा। 4 ये लीली मैंने गाजर और ये धनिया, ये धुल करके सारी फ्रेश मैंने धुल करके रख लिया। अब चलते हैं, ये ग्रेटर की मदद से इसको कद्दूकस कर लेंगे। इस तरह से ऐसे कद्दूकस कर लीजिए लंबे लंबे लच्छों में। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन में घंटी को जाकर के प्रेस कर लीजिए, ताकि कोई सी वीडियो मैं अपलोड करूं तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन आता रहे। और मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अब इसको आप कद्दूकस करना चाहते हैं तो मिर्च को कद्दूकस कर सकते हैं। अगर बच्चे छोटे छोटे हैं तो आप मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, और नहीं तो पतले पतले स्लाइसेस में मिर्च को काट लीजिए, है ना, इस तरह से। अब एक लहसुन को इसमें देखिए, अब इनको सब कद्दूकस कर लिया। अब ये अदरक का टुकड़ा है। अदरक का टुकड़ा आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है, ठंड खांसी के लिए बिल्कुल दूर भागा रहता है, दूर खड़ा रहता है। अब इसमें लेते हैं 4 से 5 लहसुन की कलियाँ। तो ये देखिए, इसको भी मैं ग्रेटर की मदद से ऐसे ग्रेट कर ले रही हूँ। सब जो छोटा छोटा ग्रेटर है ना, उसी से इस तरह से ग्रेट कर लिया। अब इनमें क्या करना है, इसमें सब में मिला दिए मैंने, कच्चा ही लहसुन को भी मिलाया है इस तरह से। अब ये सारी सब्जियों को काट लेंगे। ये धनिया को भी मैं काट लूँगी और ये मिर्च को भी, धनिया, सारी चीज़ों को काट लेंगे साइड से। ये देखिए, मैंने पतले पतले स्लाइसेस में काट लिए। और जो उनके अंदर का जो बीज होते हैं ना शिमला मिर्च के, इनको बिल्कुल हटा दीजिए, ये मत डालिएगा। और जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां हों उतनी ज़्यादा से ज़्यादा लीजिए, जितनी ज़्यादा सब्जियां हों आपके पास क्वांटिटी में। अब तब तक हमारा ये सारी तैयारी किया, उधर साइड में ये हमारे बाजरे भी उबल गए हैं। ये देखिए, भाप निकलती एकदम से। अब इसमें आप कह रहे होंगे कि पानी है। हाँ फ्रेंड्स, पानी है। अब इसको थोड़ा सा मसल के देखिए। अब ये देखिए, जिस बिल्कुल मसल जा रहे हैं। तो ये बाजरे की खिचड़ी इतनी टेस्टी बनती है और सर्दी बिल्कुल दूर खड़ी रहेगी कोसों। जो बच्चे डाइटिंग करते हैं, जिम वगैरह जाते हैं, ये मिलट की खिचड़ी ज़रूर इस समय जो है सर्दियों में अपने नाश्ते में, खाने में ज़रूर शामिल करें।
अभी थोड़ा 2 टीस्पून मैंने इसमें लिया कुकिंग ऑयल यानी कि सरसों का तेल। अब इसमें गरम होने के बाद में डालते हैं थोड़ा सा जीरा, 1 टीस्पून। अब जीरे को थोड़ा सा चटक जाने देंगे। अब इसमें डालेंगे प्याज। जो एक कटा हुआ प्याज है ना, पतला पतला स्लाइसेस में मैंने काट लिया। आप छोटे छोटे टुकड़ों में भी काटना चाहें तो उसको भी काट सकते हैं। कलर चेंज होने तक इसको भूनिएगा। 2 से 3 मिनट लग जाता है भूनने में प्याज को। अब इसमें काट के मैंने मिर्च डाली। मिर्च को भी थोड़ा भून जाने देंगे। अभी गाजर को, जो सब्जियों को काट लिया था ना, कद्दूकस कर लिया गाजर अदरक को, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और ये गाजर जो है, गाजर और अदरक बालों के लिए इतनी अच्छी होती, आँखों के लिए इतना अच्छा होता है। थोड़ी सी हल्दी भी ऐड करेंगे। बहुत हेल्दी होती है गाजर आँखों के लिए। तो सर्दियों में जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो गाजर कच्ची भी खाइए, सलाद में भी खाइए, पका करके भी खाइए। अब थोड़ा सा इसमें हल्का सा नमक डालेंगे, क्योंकि बाजरे में, दलिया में मैंने डाल रखा था नमक ना, तो इसमें थोड़ा सा ही नमक ऐड करिए। अभी डाल दिए थोड़े टमाटर, डाल दिया शिमला मिर्च को ऐड कर दिया। अब इसको थोड़ी देर इसको चलाएंगे। इस तरह से ऐसे उलटते पलटते चलाते जाइए। चलाने के बाद में अब क्या करना है कि इसको थोड़ी देर ढक दीजिए। ढक करके भी पकाइएगा। अब इसे इस तरह से चलाते रहिए। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट्स करके बताइएगा कि किसने किसने बाजरे की खिचड़ी बना करके खाई है। अगर बना के खाई है तो ज़रूर कमेंट्स करके बताएं। ऐसे बीच बीच में चलाते हुए ढकते फिर चलाते हुए देखते जाइए, क्योंकि जलने ना पाए। अब थोड़ी सी धनिया को भी पकाएंगे इसमें डाल करके। धनिया का बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें जब डालिएगा। इस समय तो खूब भर भर के धनिया खूब सस्ती आ रही, तो उसको भी खूब डाल डाल करके खाइए। अब इसमें सारे मसाले भुन जाने के बाद में, थोड़ी सी सब्जी को पक जाने के बाद में, अब इसको मैंने ऐड किए बाजरा। बाजरे में अब पानी अलग से बिल्कुल नहीं डालना है। जो पानी है बस उसी में पकाना है। इसको उलट पलट करके 2 से 2.5 मिनट तक इसको भी पकने दीजिए अच्छी तरीके से। अब पकने के बाद में इसको देखिए, बीच बीच में इस तरह से चलाते रहिए। और फिर थोड़ा थोड़ा ढक दीजिए। ढक करके फिर बीच में खोल दीजिए, फिर खोल के पकाइएगा, देखिएगा। और हाँ, अगर आप और भी पतली खिचड़ी बनाना चाहते हैं तो आप और भी इसमें पानी फिर ऐड कर सकते हैं ऊपर से। वैसे पानी बिल्कुल सही है, बिल्कुल कोई पानी अलग से डालने की आवश्यकता नहीं है। और एक बार कमेंट्स ज़रूर करके बताइएगा कि किसने किसने बनी हुई खिचड़ी ये खाई है बाजरे की। तो ये बहुत ताकतवर होती है। पेट नहीं साफ़ होता तो उनका पेट भी साफ़ होगा। और ये गट के लिए बहुत अच्छा बाजरे की दलिया होती है। सर्दियाँ दूर खड़ी रहेगी कितनी भी सर्दी हो। तो डाइटिंग करने वाले बच्चों के लिए सबसे अच्छी मिलेट की खिचड़ी होती है। तो प्लीज़ प्लीज़ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और किसी ग्रुप से जुड़े हों तो वहाँ तक ज़रूर शेयर करें। नए बच्चों के लिए सबसे अच्छी डाइट का ये है तरीका, जो बच्चे आजकल प्रोटीन